ध्यान से सुनेंगे, थोड़ा आराम से पढ़िए, कोई रात नहीं हो। हाँ वो पढ़ेंगे। जाके घर में खा के सोना ही ना है, कौन सी जल्दीबाजी, रोज सोते ही हैं, आराम से पढ़िए आप। इस समय जो हम लोग जिसका सामना कर रहे हैं, पतझड़ का मौसम, पतझड़ का मौसम। पतझड़ का, और फिर बसंत का। हम देखते हैं, पहले पतझड़ पर एक रचना सुनाते हैं। ये एक पत्ते की आत्मकथा है, इसको ऐसे समझें। एक झड़ते हुए जो पत्ता झड़ता है, उसकी पूरी जीवन गाथा है ये जो रचना है। अब आप सुनिए। मुरझाए पत्ते का खरकना गिरना अपनी ही नज़र में, दो तरह से गिरता है, कुछ तरह से एक अपनी नज़र में भी गिरता है। मुरझाए पत्ते का खरकना गिरना अपनी ही नज़र में, अब तो यह सालता भी नहीं परायापन अपने ही शहर में घर में। मुरझाए पत्ते का खरकना गिरना अपनी ही नज़र में, अब तो यह सालता भी नहीं परायापन अपने ही शहर में घर में। घर में अरे अब इसका पूरी जीवन गाथा इसके बचपन से सुन लीजिए। मौसम ने पाला दुलराया हवा ने, ऋतुओं ने की थी ठिठोली। मौसम ने पाला दुलराया हवा ने, ऋतुओं ने की थी ठिठोली। जीवन था जौवन था रंगों का सरगम था, पंछी पखेरू हमजोली। मौसम ने पाला दुलराया हवा ने, ऋतुओं ने की थी ठिठोली। जीवन था जौवन था रंगों का सरगम था, पंछी पखेरू हमजोली। लहका महका सारा आंगन सदियों का, जैसे लूटा हो पल भर में। लहका महका सारा आंगन सदियों का, आंगन सदियों का, जैसे लूटा हो पल भर में। जैसे लूटा हो पल भर में। पल भर। वाह। अब इसको एक बार फिर से सुन लीजिए। मौसम ने पाला दुलराया हवा ने, ऋतुओं ने की थी ठिठोली। जीवन था जौवन था रंगों का सरगम था, पंछी पखेरू हमजोली। लहका महका सारा आंगन सदियों का, जैसे लूटा हो पल भर में। अब तो यह सालता भी नहीं परायापन अपने ही शहर में घर में। दूसरा बंद है, आजकल भूलने लगे हैं। अब आपको तो हमेशा याद रहता था। हाँ अब भूलने लगे हैं, याद तो है। आकुल व्याकुल दिन कोलाहल कलरव के, इसके दिन रात कैसे होते। आकुल व्याकुल दिन कोलाहल कलरव के, सपनों सुधियों की थी रातें। आकुल व्याकुल दिन कोलाहल कलरव के, सपनों सुधियों की थी रातें। रसवंती बातों के मिलने बिछड़ने के, क्रम में सुबह दोपहर साझे। फिर से सुनिए। रसवंती बातों के मिलने बिछड़ने के, रसवंती बातों का मिलना बिछड़ना, उसके क्रम में सुबह दोपहर और शाम होती है। हाँ। वाह वाह। आकुल व्याकुल दिन कोलाहल कलरव के, सपनों सुधियों की थी रातें। रसवंती बातों के मिलने बिछड़ने के, क्रम में सुबह दोपहर साझे। खुद ही तिरोहित होने की ललक हो, ऐसी लोरी थी लहर में। खुद ही तिरोहित होने की ललक हो, ऐसी लोरी थी लहर में। अब तो यह सालता भी नहीं परायापन अपने ही शहर में। वाह वाह। अंतर में सागर नभ आँखों बाहों में। अंतर में सागर नभ आँखों बाहों में, जैसे क्षितिज को समेटे। अंतर में सागर नभ आँखों बाहों में, जैसे क्षितिज को समेटे। जीवन का सारा सुख जो मेरी खातिर था, सारा जग हम जिसके लेखे। अंतर में सागर नभ आँखों बाहों में, जैसे क्षितिज को समेटे। जीवन का सारा सुख जो मेरी खातिर था, सारा जग हम जिसके लेखे। हल्के हिलकोरे से मिट जाए जैसे वह मेरी छाया थी जल में। ये पत्ते की जीवन गाथा है। अंतर में सागर छोटा हो या बड़ा हो, उसके परिकल्पना बड़ी होती।
अंतर में सागर नभ आँखों बाहों में, जैसे एक क्षितिज को समेटे। जीवन का सारा सुख जो मेरी खातिर था, सारा जग हम जिसके लेके। हल्के हिलकोरे से मिट जाए जैसे वो मेरी छाया थी जल में। अब तो यह सालता भी नहीं परायापन अपने ही शहर में घर में। वाह। बरबस बहने का आलम भी क्या जाने, बरबस बहने का आलम भी क्या जाने। होते हैं लाग और जतन क्या, होते हैं लाग और जतन। बरबस बहने का आलम भी क्या जाने, होते हैं लाग और जतन क्या। राहें ही मंजिल थी खोना ही पाना, यह कितना अनोखा भ्रम था। बरबस बहने का आलम भी क्या जाने, होते हैं लाग और जतन क्या। राहें ही मंजिल थी खोना ही पाना, यह कितना अनोखा भ्रम था। जिसको पता था ठिकाने का मेरे, छोड़ा उसी ने सफ़र में। अब तो यह सालता भी नहीं परायापन अपने ही शहर में। बहुत खूब, बहुत खूब। एक रचना और सुनाते हैं, क्योंकि ये बसंत के लिए है, बसंत पर है। इधर आप अपने ढंग की अलग रचना है। बसंत आया हुआ नहीं है, आने वाला है। जी दस्तक दे रहा है। हाँ हाँ हाँ, तो उससे उससे कुछ बात कही गई। देखिए, अब की मधुमास जब आना, भूल जाना अपने सौरभ पराग फूल पात मंजरियाँ और फाग गाना। भूल जाना अपने सौराग पंजर पर। सौरभ पराग, भूल जाना अपने सौरभ पराग फूल पात मंजरियाँ और फाग गाना। ये सब कुछ भूल जाना, जी जी। ऐसा कुछ है नहीं है अभी। नहीं। अब की मधुमास जब आना, भूल जाना अपने सौरभ पराग फूल पात मंजरियाँ और फाग गाना। अभी क्या है दृश्य, प्रदृश्य आजकल का। छत पर यहाँ दिमाग के मन के गमले में सोने के फूल खिलते हैं। छत पर यहाँ दिमाग के मन के गमले में सोने के फूल खिलते हैं। मेरा नगर उपवन है जिसमें धूल धुएं के पराग सौरभ मिलते हैं। वाह वाह। मेरा मेरा नगर उपवन है जिसमें धूल धुएं के पराग सौरभ मिलते हैं। हम्म। छत पर यहाँ दिमाग के मन के गमले में सोने के फूल खिलते हैं। मेरा नगर उपवन है जिसमें धूल धुएं के पराग सौरभ मिलते हैं। हाँ। वातानुकूलित कमरे हैं ना, एयर कंडीशन कमरे। वातानुकूलित कमरों की अमराइयों के भी तुम ऐश्वर्य देख जाना। आजकल की अमराई वातानुकूलित कमरे हैं। जी जी। वातानुकूलित कमरों की अमराइयों के भी तुम ऐश्वर्य देख जाना। अब की मधुमास जब आना, वाह वाह। शाखें लोहे की पत्ते सीमेंट के, शाखें लोहे की पत्ते सीमेंट के, फूल बिजली के हैं जगमगाते। बिजली के। शाखें लोहे की पत्ते सीमेंट के, फूल बिजली के हैं जगमगाते। वाह वाह। आवाज है। क्या व्यंग है। व्यंग है। हैं? व्यंग है। बहुत तीखा मतलब व्यंग। पूछना नहीं है आज के समय पर। हाँ सुनिए इसको, ये वो बंद सुनिए। शाखें लोहे की पत्ते सीमेंट के, फूल बिजली के हैं जगमगाते। देखना क्लबों में भौरों को तितलियों को, डिस्को पर पाप फाक गाते। सर गजब। शाखें लोहे की पत्ते सीमेंट के, फूल बिजली के हैं जगमगाते। देखना क्लबों में भौरों को तितलियों को, डिस्को पर पाप फाक गाते। कैसी सहस्रधार मदिरा, कैसी सहस्रधार, सहस्रधार, कैसी सहस्रधार मदिरा, कितना मद है, क्या काया धन क्या बुरान। फिर से सुनाइए। कैसी सहस्रधार, हजारों धार वाली जी जी। सहस्रधार मदिरा। कैसी सहस्रधार मदिरा, कितना मद है, क्या काया धन शारीरिक धन। कैसी सहस्रधार मदिरा, कितना मद है, क्या काया धन क्या बहुराना। क्या कायाधन क्या वरण। अब की मधुमास जवान, काला धन क्या गोरा धन। काया धन, है? काया धन, काला धन। काया धन, काया धन है। जौवन जौवन। जौवन। जी काया धन। गजब। सायरन के पिक्स पर, कोयल, कोयल का स्वर, सायरन के पिक्स पर। कोयल का जो स्वर था अभी सायरन से आ रहा है। और क्या वही कर रही है। 9 बज गया। सायरन के पिक्स पर रासायनिक हवाओं के मलयानिल से सुरभित आगन।
रासायनिक हवाएं मलयानी लेवी। सायरन के पिक्सर रासायनिक हवाओं के मलयानी से सुरभितागन। सुबह उन्हीं दी अगर आती संध्याओं में भूलोगे तुम नंदन कानन। सायरन के पिक्सर रासायनिक हवाओं के मलयानी से सुरभितागन। सुबह उन्हीं दी अगर आती संध्याओं में भूलोगे तुम नंदन कानन। देखना पिंडलियों से नंगी माया नगरी के सम्मुख स्वर्ग का ले जाना। देखना पिंडलियों से नंगी मतलब दोनों तरफ में। देखना पिंडलियों से नंगी माया नगरी के सम्मुख स्वर्ग का ले जाना। अब की मधुमास जवाना भूल जाना अपने सौरभ पराग फूलपात मंजरियाँ और पाग। गजब गजब, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। गजब का बयान। को जोड़ने की कोशिश करते हैं, उनकी रचना में शब्द खुद जुड़ जाते हैं, उन्हें जोड़ने की जरूरत नहीं पड़ती। कि मौसम ने पाला और दुलराया हवाओं ने, अब की बार मधुआस जब तुम आना। और सुंदर लाइन बड़ी तो सीधे शब्दों में कि भौरों और तितलियों को क्लबों में देखना। डिस्को करते हुए पॉप सॉन्ग पर। तो मतलब ऐसी रचना लिखना जो है कोई आसान काम नहीं है, बहुत ही दुरूह कार्य है, जिसको वो बहुत ही सरल ढंग से अपनी लेखनी से कर रहे हैं। उनको बहुत बहुत बधाई। और आइए, सबसे पहले मैं अपने पूरे कवि समाज की ओर से आदरणीय सिंह साहब को और उनके परिवार के सभी सदस्यों को प्रति आभार व्यक्त करता हूं कि आज बहुत ही सुंदर माहौल और वातावरण में हमको ये अवसर प्रदान किया कि आज ये काव्य संध्या का आयोजन उन्होंने किया। और मैं चाहता हूं कि आप में से कोई भी अपने विचार व्यक्त करना चाहे, दो शब्द कहना चाहे, तो आपका स्वागत है। आइए आइए।